अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, आप सब खैरियत से होंगे। तो बढ़ते हैं आज की वीडियो के इंटरेस्टिंग टॉपिक की जानिब। आज स्पेशली इस टॉपिक के हवाले से मैं बताने वाला हूँ। उसका मौसम भी ओवरऑल चल रहा है, खांसी के हवाले से भी और सांस के हवाले से भी। सर्दियों के हवाले से मैं इस प्रोडक्ट के बारे में स्पेशली इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें चेस्ट में खांसी वगैरह का भी बहुत सी मसाइल पैदा हो रहे हैं, और उन लोगों के छोटे बच्चों के स्पेशली से अगर बात की जाए तो सांस वगैरह की तकलीफ भी हो रही है, साथ में खांसी भी हो रहे हैं। छोटे और बड़ों के हवाले से दोनों के लिए जो इस्तेमाल हो सकता है सिरप, वो आज मैं बताऊंगा इस वीडियो में। कहीं भी मत जाइएगा, वीडियो पूरी देखिएगा ताकि हर चीज़ आपको डिटेल में समझ आ सके। आज मैं जिस टेबलेट के हवाले से, सिरप के हवाले से स्पेशली आपको बताने वाला हूँ वो वेंटोलिन शरबत है। वेंटोलिन शरबत प्लेन वाला आता है, एक एक्सपेक्टोरेंट आता है। मैं आपको बता दूं वेंटोलिन प्लेन की क्या खासियत है और एक्सपेक्टोरेंट की क्या खासियत है। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है आपको सबसे पहले मिल सके। आज मैं बात करूंगा वेंटोलिन प्लेन के हवाले से, स्पेशली सल्बुटामोल जिसका फार्मूला है आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। मैं दिखा रहा हूं आपको कि वेंटोलिन प्लेन शरबत है। वेंटोलिन प्लेन शरबत का जो डोजेज और तरीकेकार ये है कि अगर आपके बच्चे की उम्र 4 साल से 5 साल है तो इसका आप चौथा हिस्सा भी दे सकते हैं, आधा चमचा। अगर ज्यादा सांस हो रहा है उसको तो आप आधा चमचा सुबह आधा शाम। अगर आपके बच्चे की उम्र 1 साल से 3 साल के दरमियान है तो आप इसका चौथा हिस्सा दें दिन में सुबह शाम। चौथे हिस्से का मकसद ये होता है कि आधे का भी आधा आप दिन में सुबह शाम दे सकते हैं। अगर आपकी एज मैक्सिमम 20 साल से ऊपर है तो आप इसमें वेंटोलिन 2 mg टेबलेट आती है वो ले सकते हैं। पर कोई भी ट्रीटमेंट आपको रेगुलर रूटीन में कंटिन्यू नहीं रखना है। जब भी आपको तकलीफ हो तभी आपको यूज करनी है। मेरे बताए हुए कोई भी मेडिसिन वाले ट्रीटमेंट आपको ये नहीं है कि रेगुलर रूटीन में खाना शुरू कर देना है और महीने महीने 2-2 महीने इस्तेमाल करने, नहीं। जब आप अपनी कंडीशन देखते हैं कि नॉर्मल से बेहतर हो चुकी है तो आप उस प्रोडक्ट को बंद कर दें। जब कभी दोबारा आपको तकलीफ होती है तो आप वो प्रोडक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। आप खुद भी मेरे प्रोडक्ट से फायदा उठाएं जो मैं बता रहा हूँ, और इसके साथ साथ आप किसी और को भी एडवाइस कर सकते हैं कि वो ये वीडियो देखे या वो इस चैनल पर आए और इस चीज़ को देखे। ये इन्फॉर्मेशन वाली चीज़ उसके लिए सबसे बेस्ट रहेगी। तो क्योंकि मैं अपना टोटल 12 साल का एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मेरी वीडियोस बनाने का मेन मकसद ये है कि बहुत सी जगहों पर मैंने देखा है कि बहुत से लोगों को ये पता नहीं होता कि ये ट्रीटमेंट किस तरीके से इस्तेमाल करना है, और जो वो ट्रीटमेंट इस्तेमाल कर रहे थे डॉक्टरों ने उनको लिख के दिया होता है, उनको ये भी नहीं पता होता है कि ये किस कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट शरबत के हवाले से। वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट शरबत का सल्बुटामोल के साथ एक और फार्मूला कॉम्बिनेशन में स्पेशली इसलिए मिलाया गया है क्योंकि ये शुगर फ्री शरबत है। स्पेशली शुगर फ्री का मकसद ये होता है कि डायबिटिक पेशेंट अगर कोई है शुगर वाला तो वो भी ये शरबत खांसी के लिए पी सकता है। खांसी में इसका रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन है। सल्बुटामोल के साथ कॉम्बिनेशन में जो फार्मूला इन्होंने मिलाया है स्पेशली उसका रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन है। वेंटोलिन जो प्लेन शरबत है वो इस्तेमाल होता है स्पेशली सांस के लिए, मतलब जिन कंडीशन में सांस वगैरह की तकलीफ होती है उसके लिए इस्तेमाल होता है। और वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट जो शरबत है वो स्पेशली इस्तेमाल होता है खांसी के लिए, और चीनी के बगैर दोनों ही है। आपको मैं एक चीज स्पेशली बता दूं, वेंटोलिन प्लेन शरबत भी चीनी के बगैर है और वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट भी चीनी के बगैर है। चीनी के बगैर मकसद ये है कि विदाउट शुगर, यानी कि डायबिटिक पेशेंट इसको आसानी से पी सकते हैं। अभी आपकी एज अगर 20 साल से अबव है तो आप 1.5 चमचा वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट का 3 टाइम आप पी सकते हैं। अगर आपकी एज 25 से 30 साल के दरमियान में है तो आप 2-2 चम्मच दिन में 3 दफा वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट का पिए खांसी के लिए। बेटर देन दूसरे शरबत, बहुत से आपने शरबत इस्तेमाल किए होंगे खांसी के। इस वक्त जो खांसी का सीजन चल रहा है उसके हवाले से मैं आपको रिकमेंड करूंगा वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट शरबत भी आप पी कर देखें, क्योंकि स्पेशली ये होता है कि जो अभी मौसम चल रहा है उसमें ये है कि सांस की तकलीफ भी आपको स्पेशली हो जाती है बहुत से लोगों को, तो उन्हों के लिए स्पेशली वेंटोलिन एक्सपेक्टोरेंट शरबत, और जिनकी मैक्सिमम एज 30 से 40 साल है वो भी स्पेशली पी सकते हैं। बहुत ही हल्का और बेहतरीन डोज है ये कंपनी का, GSK कंपनी का, ग्लेक्सोस्मिथक्लाइन का। इसका रिजल्ट 100/10% आपको मिलेगा गारंटी के साथ। अपना ख्याल रखेगा, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज।